हर इंसान अमीर बन जाएगा तो ये दुनिया कैसे चलेगी? हर इंसान अमीर होगा तो दुनिया नहीं चलेगी, बन ही नहीं सकता। हर इंसान जो नेटवर्क मार्केटिंग में जुड़ रहा है वो करोड़पति नहीं बन सकता। संभावना है लेकिन वो बनेगा नहीं। बनने की संभावना है, बनेगा नहीं। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि दुनिया सिर्फ आपको इतना देगी कि आप ये बन सकते हैं। जमाने का काम इतना है कि आप इंजीनियर बन सकते हैं, आप डॉक्टर बन सकते हैं, आप अमीर बन सकते हैं, आप करोड़पति बन सकते हैं, आप बिजनेसमैन बन। जमाना सिर्फ आपको इतना बताएगा कि आप ये बन सकते हैं। जमाने को आपको बताना होता है कि मैं ये बनूंगा, राइट, चाहे कुछ भी हो जाए, राइट। ये आपका काम।